बात चल रही कि इतिहाद इतफाक को गुमान कर खानदान इक्तलाफा के आसपास को उनका हल क्या है रिश्तेदारों में आपस में लड़ाई झगड़े खानदानों में आपस में लड़ाई झगड़े भाइयों में लड़ाई झगड़े इनका हल क्या है कैसे बचा जाए कैसे रोका जाए सबके माशरे को अपने समाज को अपने घर के माहौल को पुराना बनाया जाए पुरसकून बनाया जाए इस्लाम के अंदर रामबानियत नहीं है नबी ने फरमाया एक मुसलमान खोज लोग अपनी मस्जिद को पकड़ ले या मदरसे को पकड़ ले या खानपांग में तैर हो जाए और ये देख कर ले या पहाड़ों पर चला जाए और वो तय कर लें कि मुझे किसी से मिलना जुलना नहीं है मुझे सिर्फ इबादत करना है मस्जिद में इबादत करना है मदरसे में इबादत करना है पान में इबादत करना है पहाड़ों पर इबादत करना है अगर मैं लोगों से मिलूंगा जुलूँगा तो मैं गुलामों के अंदर मुबला हूँ मुझे तो आप मुसलमान हुआ है दूसरा मुसलमान हुआ है जो लोगों के साथ रहारों से ताल्लुक रखें बोलने वालों से ताल्लुक रखे में शादी वलीमा में वीमा सब जगह और लोगों की तरफ से जो तकाली पहुंचे उन पर सब तो आप सलाम ने ये मिलने जुलने वाला लोगों से ताल्लुक रखने वाला उस मुसलमान से बदल जाना बेहतर है ये मुसलमान उससे बेहतर है जिसने सबको छोड़कर एक जगह अपने आप को बंद कर लिया इस्लाम के राधानी इतनी है ईसाई ये है कि जिसको बहुत बड़ा अल्लाह वाला बनना है हासिल करना है खूब करना है तो उसको सब सबको छोड़ना पड़ेगा हमारे यहाँ ये यकीन नहीं है हमारे यहाँ का ये नजरिए नहीं है इस्लाम का ये नजरिए नहीं है इस्लाम का ये है कि सबके साथ रहना है और हमारे यहाँ शादी निकाह कहामा भी है हमारे यहाँ ऐसा नहीं है कि निका ना किया जाए निकाह करेंगे तो परेशानी परेशानियाँ सामने इसलिए निकाह ही ना किया जाए हमारे अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने निका किस तारीफ भी निकाह किए हैं अपने बेटियों का निकाह किया आप बायदा आप तारीफ दी लेकिन जो आगे की जो बातें होती हैं आप अलैहि सलाम ने जो हिदायत फरमाई हिदायात पर अमल नहीं होता इसलिए बेकार की शक्ति बनती है हम अपने जिसमो के अंदर देखें अल्लाह ने सबको अलग बनाया चेहरा मेरे सामने आप सब बैठे आपके सामने सबका जो चेहरा है एक बारिश, के के नहीं। एक बारिश के उससे बड़ा चेहरा किसी का नहीं है बारिश के अंदर होगा उसके बराबर चेहरा है भी सबकी जबान भी सबकी चीजें सबकी पास सिर्फ वो यहां का नहीं सिर्फ वो एक मस्जिद नहीं एक मोहल्ला नहीं एक शहर नहीं सूबा नहीं बल्कि पूरी दुनिया के तमाम इंसान अरबों, खरबों, हो अल्लाह ने हजरत आजम्सम से आज तक जितने लोग पैदा किए और अब जो आने वाले हैं पैदा होने वाले उन तमाम इंसानों को अल्लाह ने में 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 पैदा किया, लेकिन आपस इंसान नहीं नहीं किसी के बारे सकता कि ये नहीं कहा दुनिया में आप देख दीजिए चाहे इंग्लैंड का हो चाहे सऊदी अरब का हो चाहे हिंदुस्तान का हो चाहे कहीं का भी हो ना सबकी वही ऐसा नहीं कि नाक किसी के बहुत बड़े हो या कान बहुत बड़े हो तो तकरीबन कान भी कान का शायद भी वही है नाक का शायद भी वही है, का शायद भी वही है आंखों का शायद भी वही सारी के है सारी चीजें वही है लेकिन अल्लाह आलमीन ने शक्ल के अतबार से सबको मुख्तलिफ रखा है सबकी शक्लें बदली हुई सबका चेहरा बनता हुआ ये उंगली हमारी उंगली तो अंगूठे के अंगूठा है

पर हमें मुख्तलि रख रहा है मुख्तल बना रहा है थे, हमारी शक्ले मुख्तल तो हमारी हमारे मुख्तलिफ है उंगलियाँ हमारी मुख्तलिफ है लकीरें हमारी मुख्तलिफ है तो फिर बाकी हमारे मैजान मुख्तलिफ नहीं होंगे हमारे मैजान भी मुख्तलित जिस तरह जाहिर हमारा मुख्तल है इसी तरह बाति ने हमारा मुख्तलि घर में पांच अफराद हैं

दस अफराध है पंद्रह अफराध है सबके निदान मुख्त में तो फिर बातें आती है एक आदमी को दूसरे आदमी से, से तकलीफ पहुंच सकती है जब तकलीफ पहुंचेगी और ये ऐसा होना जरूरी है जब तकलीफ पहुंचती है एक आदमी को दूसरे आदमी को तकलीफ पहुंचेगी गिरानी होगी नाराजगी होगी ये सब होता है क्योंकि अल्लाह ताला ने मिजाज बनाए शक्लें मुख्तलिफ बनाए तबीयतें मुख्तलिफ बनाई घर में बीबी का मिजाज कुछ है और शोहर का मिजाज कुछ है का मिजाज अगर सर्द है तो बीबी का मिजाज गर्म में तबीयत के अतबार ये गर्म चीजें पसंद करते हैं तो वो ठंडी चीजें पसंद करते हैं। औरत मर्द के अंदर बाप बेटे के दरमियान एक ही खून है एक ही रफ्तार है लेकिन अल्लाह भी बेटे को अंडा पसंद है वालिद को अंडा पसंद है वालिद को गोश्त पसंद है बेटे को सब्जी पसंद है ये अल्लाह पूरा रखा है बनाया है हमें और आपको समझाने के लिए बनाया है ऐसा होगा ऐसा होना है हो हो अब इसी के दरमियान में हमें सबको ताल्लुकात भी रखना है रिश्तेदारी भी निभाना है दोस्तों से भी मिलना है और उनकी तरफ से जो तो तकालीफ सामने आए और उनको बर्दाश्त करना है सब दुश्मनी तो होती है उससे बचने का यही जरिया है कि आपस में जो तो अल्लाह ने, ने मैदान में अख्तलाफ रखा उसको एक दूसरे बर्दाश्त करें शोहर बीबी को बर्दाश्त करें बीबी शोहर को बर्दाश्त करें बाप बाप बेटे को को करे, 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 बेटा अल्लाह अल्लाह के लिए सब्र सब्र से काम ले, तो जो करने वाले ने फ़रमाया, उनको के फरमाया जाएगा बेहिसाब दिया जाएगा कुरान की आय देख दिया

तो तुम कहते हो कसम खाती हो तो रब का इब्राहिम कहती हो रब के इब्राहिम इब्राहिम की रब से कसम कहती हो और जब तुम उससे कुछ होती हो तो रब के मोहम्मद कहती हो मोहम्मद के रब के कसम मोहम्मद के रब के कसम तो हजरत आयशा रजी अल्लाह अन्हा फौरन देखिए दोनों तरफ से बात होती है मेरे के दरमियान और चार बाप बेटे के दरमियान दोनों तरफ से इस बात को समझना चाहिए फौरन उन्होंने कहा

अगर कोई बात एक दोस्तों को दूसरे दोस्तों की समझ में नहीं आ रही तो नाराजगी का इजहार होना चाहिए मैं आपसे नाराज हूँ इस बात पर वरना वो खुश कर रहे होते रहोगे कि नहीं माशाला बहुत अच्छे कभी कभी नाराजगी का इजहार करना ये भी मोहब्बत की अलामत होती है मोहब्बत की अलामत होती है मैं आपसे नाराज हूँ इस वजह से और जो तो मोहब्बत का मोहब्बत की वजह से नाराजगी का रहे हैं तो सामने वाले को भी समझना चाहिए कि और ये इनका है है। बताना चाह रहा है कि हम आपसे इस वजह से आपसे मेरे मेरे वक्त जो घरों का जो हालात आज एक बहुत बुरा हाल तलाक नौजवानों को आप देखिए कौन आ रहा है आपके आप मसले पूछना पहले ऐसे मजालस में बैठना पसंद नहीं इस तरह के मजालस में बैठा जाए तकासीर के मजालस में बैठा जाए अल्लाह वालों के पास बैठा जाए सीखा जाए कि हमारे और बीवी के दरमियान मोहब्बत कैसे कायम हो हर चीज के उसूल होते हैं आदाब होते हैं हर चीज के उसूल आदा होते हैं जब इंसान सीखता धीरे तो धीरे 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 सीखता चला जाता है

जो किताबों में लिखा हुआ उसी के वो फैसला करते हैं नौजवान कितने नौजवान है तलाब के तलासे में तो फिर प्यार मोहब्बत में तलाक होती।, होती है प्यार मोहब्बत में तलाक थोड़ी होती है गुस्से में ही तलाक होती है गुस्से की हालत में होता है तो तलाक हो जाती है और एक घर की छोटी छोटी बातें होती हैं जिसको इंसान बर्दाश्त नहीं कर पाता याद रखिए आप सौ फीसद कोई इंसान अच्छा नहीं होता कोई इंसान नहीं होता चाहे लड़का हो चाहे लड़की हमारे औलाद हो सो फीसद किसी के अंदर खुदियाँ नहीं होती सो फीसद किसी के अंदर बुरा नहीं होती अगर पूरे से खुद बेटी आप फैसला कीजिए पूरे के अगर उंगली में थोड़ा सा घोड़ा है और थोड़े उंगली खराब है तो क्या करेंगे हम पूरा नहीं कहें। हम ये कहेंगे उंगली के अंदर उनका नापौन खराब होगा या बाल नहीं हो उनके यही तो कहेंगे कि ये उनके अंदर ये नहीं कहेंगे पूरा खराब तौर पूरा फैसला कर बुराइयों पर बुराइयां

के अंदर बहुत सारी आती चली जा रही है जिसकी वजह से, से गलत फेहमिया होती है बदगुमानियां होती है बदगुमानियों में इंसान आगे बढ़ता चला जा तो जाता है फिर वो फैसला कर देता है तो ये भी हो जाता है बेपदरी और जो छोटी छोटी बातें होती हैं जैसा मैंने कहा

यही उम्मीद होती है सब हर माँ बाप ये कहते हैं कि अगर हमारे पास किसी की सही है, सा, सा, है, है क्या ये दौल होता है कि हम किसी तो के बेटे के साथ तो ये कहें यह भी करना चाहिए तुम्हें यह भी करना चाहिए तुम्हें यह भी करना चाहिए घर के सारी जिम्मेदारी तुम्हारी है और अपनी बेटी के बारे में हम ये सोच रहा है कि वो कुछ न करे दूसरे के घर में जाए। है अगर हम अपनी बेटी की शादी कर रहे हैं निकाह कर रहे हैं तो उसके बेटे तरबीत करना चाहिए महीनों सालों तरबीत करना चाहिए बेटा अब तो अपने घर जा रही हो अब ये तुम्हारा कराया कराया हो गया तो अपने घर जा रही हो अब तुम्हारा घर ये नहीं है बल्कि तुम्हारा घर वो है वहां स्वर के बात करना स्वर का कहना मानना है स्वर के फर्म पर करना है और याद रखना कभी वहां के यहाँ शिकायत मत करना हमसे मत कहना तुम्हें खुद ही डील करना है खुद ही फैसला लेना हर वहां का फैसला तुम्हें खुद लेना है। और कभी भी अगर तुम हमसे कोई शिकायत करोगे तो, तो हम तुम्हारे साथ नहीं है अगर पहले से हम सख्ती से कह देंगे तो हिम्मत नहीं होगी गलत तरह से बातों पे वे वो क्या तो होता जो तो हमारी बेटियां हैं वो शिकायतों पे शिकायतें शिकायतों पे शिकायतें राय से बात में कि हर जगह कुछ ना कुछ बातें होती हैं और हम लोगों को भी ख्याल रखना चाहिए गलत तरह से बातों पर सवाल सांप को नाराज नहीं होने चाहिए ये देखना चाहिए कि शरीर के अतबार से माकूल बात कौन सी शरीर से जैसे मिसाल के तौर तो पर बेपर्दगी इसमें बर्दाश्त नहीं किया जाएगा बेपर्दगी है इसमें बर्दाश्त नहीं किया जा रहा बेपर्दगी अगर है और लड़की का चाल चलन ठीक नहीं है गलत रास्ते पर चल रही है या उसका बिल्ला किसी से पहले से ताल्लुक है तो इन मामलों में भी हिकमत के साथ अच्छा क्योंकि शादी हो चुकी है निकाह हो चुका है हिकमत के साथ इस्लाम की कोशिश करना चाहिए हिकमत के साथ करना चाहिए अभी एक का वाक्य दो महीने एक महीने शादी के नए हुए तलाक हो, लड़की एक ही मर्तव्य रोकी जो लड़का था उसने बताया राजी नहीं थी पहले से तो हमने ये कहा जब राजे की राजे नहीं हम तो राजे नहीं है हमारे नी नहीं और ये जबरदस्ती हमारा निकाह कराया जा रहा है एक महीने एक मर्तव्य वह लड़की रोकी उसके बाद उसकी तलाक हो गई तलाक पर मजबूर हो गए देने के लिए तो इसमें जो तो छोटी छोटी बातें होती है उसको हमें ख्याल रखना चाहिए जैसे मैं आपको बता रहा हूँ नमक का कम होना मिर्चों का तेल हो जाना मिर्चों का कम हो जाना तेल का ज्यादा हो जाना तेल का कम हो जाना ये कौन कह तो रहा है शोषण साहब कहें या वाले साहब कहें या सुहा साहब कहें तो याद रखिए आप खुद करके देखिए हम खुद हम सब मल बढ़ जाते इस तो नहीं, हम सब अपनी ज्यादा दिन नहीं दो दिन घर का, का काम करके घर का सारा काम हम खुद करके देखें आटा हम खुद बूंदे सफाई खुद हम करें झाड़ू हम खुद दे इसी तरह घर के बच्चों के जो काम है तो हमें पता चल जाएगा कि घर के कितने काम होते हैं इतने सारे कामों के साथ साथ वो हमारी बहू या बेटी या हमारी बीवी तो हमें खाना तैयार करके रख रही है और घर में जैसे हम आए तो ये क्या के तो ये रख इसमें तो इसमें नमक कर दिया तो अच्छा के के आएंगे और हम आराम से सुकून से बैठ के खाना खाएंगे अच्छा खाना बनाया मैंने हर आदमी के हर औरत के हाथ में इतना टेस्ट नहीं होता ये बात भी होती

इसलिए हम सब को इसका ख्याल रखना चाहिए जो छोटी छोटी बातें हैं उनको नजरअंदाज करें और इतिहाद की तरफ आए इतफा की तरफ आए और जो मस्तूरात है उनकी जो है उनको सराहना चाहिए माशाल्लाह कितना प्यारा खाना बना है कभी ऐसा हो जाए अगर खाना कमजोर भी है कभी ऐसा हो जाए खाना कमजोर है उनकी तारीफ करना चाहिए माशाल्लाह बड़ा अच्छा खाना बना जब हम ये कहेंगे कि माशाल्लाह बड़ा रोजाना पढ़ाई करेंगे तो फिर चिड़चिड़ाहट चुण हो जाती अब हम बड़े हम चाहेंगे बनाएंगे खाओ या ना खाओ मेरे बुजुर्ग मेरे भाई इन सब बातों को हमें ख्याल रखना है ये हंस के मुताल ये बात मैं पढ़कर आपको सुना रहा हूँ